नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि, आपका दोस्त। आज मैं आपके लिए लेके आया हूं दोस्तों कोपारेस्ट पीडी पेडियाट्रिक सिरप का रिव्यू। दोस्तों इसके बारे में पूरी जानकारी हम आपके साथ बातें करके देंगे दोस्तों, तो हमारे साथ बने रहिए और वीडियो क्लास से देखिए। कोपारेस्ट पीडी सिरप दोस्तों ये आपका जो है 60 ml का पैकिंग आता है और इसका MRP है 70 रुपये 45 पैसे। आपका सभी मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल है। विदाउट प्रिस्क्रिप्शन न खरीदे, डॉक्टर की सलाह ले, उसके बाद ही इसका इस्तेमाल करें। दोस्तों ये आपका बच्चों का सिरप है। बच्चों में के लिए सिरप बनाया गया है। इसका कंपोजिशन है टेरबोटालिन सल्फेट प्लस एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोकोलाइड एंड गुआफेनिस सिरप, और इसमें मिलाया गया है टेरबोटालिन 1.25 mg और एम्ब्रोक्सिन जो है हाइड्रोकोलाइड 15 mg मिलाया गया है। गुआफेनिक्स जो है 50 mg मिला करके इसको बनाया गया है। दोस्तों इस सिरप का इस्तेमाल जो है बच्चों में होने वाले समस्याएं जैसे कि सर्दी, जुखाम, खांसी, इस तरह की समस्या में इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों बच्चों में देखा गया है सर्दी है, जुखाम है, खांसी है और सांस संबंधित समस्याएं हैं, ब्रोंकाइटिस, दम्मा जैसी समस्याओं में इसका जो है प्रयोग किया जाता है। और ये आपका बच्चों के लिए ही बनाया गया। दोस्तों ये आपका इस तरह का प्लास्टिक का बोतल में आता है, आप देख सकते हैं। और इसका इस्तेमाल जब भी करें आप अपने डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद ही बच्चे को दो। दोस्तों बच्चे बहुत नाजुक होते हैं, तो बच्चे को जब भी दे तो एक बार डॉक्टर से सलाह ले लें। और इसका डोज जो है बच्चे के बॉडी वेट और उम्र के हिसाब से निर्भर होता है। दोस्तों तो आप अपने फिजिशियन डॉक्टर से या बच्चे के स्पेशलिस्ट डॉक्टर से मिल सकते हैं और उनको बॉडी वेट और उम्र बताने के बाद जो है डोज लिख देते हैं। दोस्तों आज का वीडियो हमारा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक करें और ज़रूरतमंद लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। हम आपसे अगली वीडियो मिलेंगे।